विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण का मतदान 14 फरवरी को होना है, जिसको लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों द्वारा अपनी गतिविधियों को तेज किया जा रहा है। समाजवादी पार्टी भी इस ओर लगातार अपनी गतिविधियों को तेज करती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम बात काट विधानसभा क्षेत्र की करें तो काट विधानसभा से चुनाव लड़ रहे पूर्व कैबिनेट मंत्री कमाल अख्तर तूफानी गति के साथ अपना जनसंपर्क कर रहे हैं। गुरुवार को भी उनका जनसंपर्क अभियान जारी रहा। अपने कार्यालय से निकला उनका काफिला सबसे पहले काट विधानसभा के गांव पचोखरा पहुंचा, जहां डोर टू डोर जनसंपर्क किया गया। गांव पचोखरा के उपरांत सदरपुर, चेतरामपुर, टांडा, खूंटाखेड़ा, गुलड़िया माफी, नगला डागराज, गोपालपुर, खेतापुर, गोविंदपुर और भीकमपुर में उनके द्वारा जनसंपर्क के साथ साथ नुक्कड़ सभाएं की गईं। गुरुवार का दिन काट विधानसभा प्रत्याशी कमाल अख्तर के लिए और भी खास दिन रहा, क्योंकि भारतीय किसान यूनियन अराजनैतिक असली के राष्ट्रीय अध्यक्ष हरपाल सिंह द्वारा काट विधानसभा से समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय लोकदल गठबंधन के प्रत्याशी कमाल अख्तर को अपने समर्थन का ऐलान किया गया। देर शाम काट विधानसभा के गांव मंगूपुरा में जनता द्वारा बग्गी वाले रथ पर अपने महबूब नेता कमाल अख्तर को घुमाया गया और फूलमालाओं से उनका स्वागत किया गया। वहीं मंगूपुरा के मुख्य चौराहे पर एक नुक्कड़ सभा का आयोजन कर समाजवादी के संदेश को देने का काम किया गया। मंच पर पहुंचे कमाल अख्तर का मंगूपुरा की टीम मोहम्मद रियाजुल, नाजिर अंसारी, आकिल ठेकेदार, हाजी मुश्ताक सैफी, मोहम्मद मुस्तफा, साबिर नेताजी, हारून प्रधान सहित सैकड़ों की संख्या में मौजूद रहे क्षेत्रवासियों द्वारा अपने महबूब नेता का गर्मजोशी के साथ इस्तकबाल किया गया। तो मेहरबानी करके जब 14 तारीख को चुनाव है तो चुनाव का मतलब चुनाव है, इसका मतलब कुछ और नहीं है। हम उस दिन अपने एक एक बच्चे को, एक एक लड़की को, एक एक माँ को, एक एक बहन को, एक एक भैया को, एक एक बुजुर्ग को घर से ले जाकर उसके वोट डलवा देने हैं। और जब आप वोट डलवा दोगे और चुनाव वाले दिन कोई काम नहीं करोगे तो पाला आपके मुट्ठी में होगा, आप जीत रहे होगे, आपका मुकद्दर खुल रहा होगा, आप कमाल अख्तर साहब को लखनऊ भेज रहे होगे। मंच के माध्यम से पूर्व कैबिनेट मंत्री एवं काट विधानसभा प्रत्याशी कमाल अख्तर द्वारा कहा गया कि आज मंगूपुरा पहुंचकर जो उन्हें प्यार मिला है वह कभी भुलाया नहीं जा सकता। मंगूपुरा की जनता नेक दिल जनता है। जिस तरह से यहाँ के युवाओं ने मेरी हौसला अफजाई की है वह मेरे लिए सबसे अहम है। आने वाले दिनों में जैसे ही सरकार बनती है सबसे पहले वे अपने इन साथियों का मान सम्मान बढ़ाने का काम करेंगे और क्षेत्र में हर वे काम कराएंगे जिसकी क्षेत्र की जनता को जरूरत है। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए पूर्व कैबिनेट मंत्री कमाल अख्तर द्वारा कहा गया, पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर चुनाव का माहौल है। आप लोग भी 14 तारीख को अपने क्षेत्र के एमएलए का चुनाव करने जा रहे हैं। मैं समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर आपसे आपकी मदद और आपकी सपोर्ट मांगने आया हूं। आप ये भी जानते हैं, आप लोग वोट देते हैं, वोट से एमएलए बनता है और एमएलए जाकर सरकार बनाने का काम करता है। और सरकार के पास वो सारे अधिकार, सारी शक्तियां, सारी ताकत होती है कि आपके पढ़े लिखे नौजवानों को, बच्चों को नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, आपके बच्चों की तालीम का इंतजाम होगा या नहीं होगा, यहाँ पर रहने वाले गरीब मजलूम जिनके पास खाने के लिए रोटी और मकान नहीं है, उन्हें मकान और रोटी का इंतजाम होगा या नहीं होगा, या वो गरीब आदमी जो बीमार है और उसे इलाज की जरूरत है, उसे अच्छा इलाज मिलेगा या नहीं मिलेगा, आपके इलाके की सड़कें और गली अच्छी होंगी या नहीं होंगी, ये सारी शक्ति, ये सारे अधिकार विकास के और खुशहाली के सब सरकार के पास होते हैं। आपने याद होगा कि 5 साल पहले भारतीय जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर बनी। यहाँ से बीजेपी के विधायक चुनकर गए, लेकिन यहाँ पर रहने वाले जितने भी हमारी जात बिरादरी किसी भी मजहब के लोग हैं, मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूँ कि 5 साल के अंदर भारतीय जनता पार्टी की ये सरकार कोई एक काम बता दे जो नौजवानों के लिए, गरीबों के लिए, बच्चों के लिए, हमारी माता बहनों के लिए इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने करने का काम किया हो। आपसे कहना है कि वोट मत जाना, लोग बहकाने आएंगे जात के नाम पर, बिरादरी के नाम पर, लेकिन जब जब बंटवारा हुआ तब तब नुकसान हुआ। देश का बंटवारा तो नुकसान, भाई का बंटवारा तो नुकसान, और वोट का बंटवारा करा
तो ये खड़े अनिल भाई आपके सामने 5 साल पहले आपने गलती नहीं की होती तो ये विधायक होते और आप लोगों के दुख तकलीफ ये जातियां से आप लोगों को बचाने का काम करते। बताओ मधुपुरा वालों, इस बाबा को हराओगे या नहीं हराओगे? इस बाबा को गोरखपुर भेजोगे नहीं? अखिलेश जी की सरकार बनाओगे या नहीं बनाओगे? वहाँ चाय पे लगाओगे? इतनी जोर से बटन दबाना, इतनी जोर से बटन दबाना कि जिस तरह से संबल वाले चर्चा की बिजली दुर्राटे का करवा देना। साथियों बताओ, रघुपुरा वाले साइकिल में दुर्राटे कटेंगे या नहीं कटेंगे? कटवाना जब तक गाँव पहुंचा तो तुम्हारे गाँव की भी हो जाएगी। हमारे संवाददाता ने जब नुक्कड़ सभा आयोजित करने वाली वीआर क्रिकेट क्लब टीम के सदस्य वकील अहमद से बात की तो उनके द्वारा बताया गया कि वीआर क्रिकेट क्लब की ओर से कार्यक्रम आयोजित किया गया था और हमारे सभी साथियों ने हरदिल अजीज उम्मीदवार का स्वागत किया है। जबरदस्त स्वागत किया। हमारा छोटा भाई रियाजुल, मैं और पूरे मंगपुरे के ग्रामवासी जितने भी थे उन्होंने दिल से मेहनत करी और दिल से प्रोग्राम कराया। आने वाली 14 तारीख को जनता से क्या अपील करना चाहिए? आने वाली 14 तारीख को जनता से ये अपील है कि आप घर से निकलें, बच्चों को निकालें, औरतों को निकालें, बड़े बूढ़ों को निकालें, युवाओं को निकालें, मतदान करें। मतदान अवश्य करें, जैसे भी हो, परेशानी हो, दुख हो, मगर वोट डालने में आपको कितना टाइम लगेगा? 1 घंटा, आधा घंटा, 15 मिनट। सब वोट जरूर डालें, विकास के लिए वोट डालें, सरकार के लिए वोट डालें, जो आप सरकार चुनना चाहते हैं उसके लिए वोट डालें।